चलिए दोस्तों, अपना जो क्वेश्चन है वो क्या है कि औसत से संबंधित क्वेश्चन की 12 संख्याओं का औसत 18 है। यदि प्रत्येक संख्या में 3 जोड़ दिया जाए तो नया औसत क्या होगा। अब ध्यान रखिएगा, आप ऐसी जगह ना कोई एक्स वाई मत मान लीजिएगा, नहीं कोई फॉर्मूला लगेगा इस जगह, एक कॉमन सेंस लगेगा। देखो, जब 12 संख्याओं का औसत हमको 18 दे रहा है और प्रत्येक संख्या में जोड़ा जा रहा है, यानी कि आप उस काम को संख्याओं के साथ ना कर उसके साथ औसत में जोड़ दीजिएगा। देखो, औसत कितना था, 18 था, और आप प्रत्येक में जोड़ा जाए, प्रत्येक संख्याओं को तो औसत ये था, यानी संख्या 12 थी, 12 को 18 देगा तो प्रत्येक यानी 12 संख्या तो सभी में जोड़ा जाएगा, तो औसत में जोड़ दो, कितना आ जाएगा आपको औसत, 21 आ जाएगा। ये आपका राइट आंसर होगा। अगर दोस्तों ट्रिक आपको अच्छी लगी तो लाइक शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।